कालका शिमला रेलवे ट्रैक पर बड़ौग टनल से ठीक पहले रेल कार पटरी से उतरने के कारण यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जानकारी के अनुसार रेल कार कालका से शिमला की ओर जा रही थी। वहीं गनीमत यह रही कि कोई जानहानि नहीं हुई है। बता दें कि हादसे के वक्त रेल मोटर कार में तकरीबन 9 यात्री सवार थे। इसकी क्षमता भी 15 के करीब थी। वहीं घटना की सूचना मिलते ही आला अधिकारी मौके पर पहुंच गए और जांच शुरू कर दी है। फिलहाल यात्रियों को बड़ौग रेलवे स्टेशन पर पहुंचाकर शिमला भेजने का प्रबंध किया जा रहा है।